आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद प्याज निकलेगा या संतरा? जिनको लगता है इसके अंदर प्याज निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर संतरा है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। ये तो प्याज था दोस्तों, जिसका जवाब सहित कमेंट कीजिए।